तो दिल्ली एनसीआर में ग्रीन पटाखों को परमिशन मिली है और नियमों के तहत ये अनुमति दी गई 18 से 21 अक्टूबर रात 8 से 10 बजे तक के लिए ये इजाजत दी गई है। ग्रीन पटाखों को जलाने की अनुमति जारी की गई है। आपको बता दें कि इसकी समय सीमा भी तय की गई है। रात 8 से 10 तक की इजाजत मिली है 18 से 21 अक्टूबर के बीच। कोर्ट की तरफ से ये निर्देश जारी किए गए हैं। ग्रीन पटाखा निर्माताओं की इस मामले में जांच भी होगी, ये भी कहा गया है।